अरे भाई भाई भाई, इतने सारी गाड़ियों के बीच कौन सी गाड़ी में पुष्पा बाऊ चंदन की लकड़ी चुरा कर ले जा रहा है? आइए देखते हैं। यही गाड़ी है, लेकिन इसे देखने से पहले इस साल अगर तुम परीक्षा में पास होना चाहते हो तो माँ की इस तस्वीर को एक लाइक करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो। असल में तो यही गाड़ी थी